अस्सलाम डियर स्टूडेंट, मैं हूं बिलाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा, तो एक शिवंजी का पंखा है छत वाला है। इसको जो वायरिंग थी वो सिल्वर में थी। हमने इसको खोला है और इसके जो मेन पॉइंट है ना, इसको हमने साफ़ किया है मुकम्मल तौर पे। इसको मुकम्मल तौर पे साफ़ करके सीरीज़ पे ओके किया है। इसके जो ये न्यू हमने तारें वगैरह लाई हैं, कैपेसिटर भी हम इसका न्यू लगाएंगे। ये पहले वाला जो ख़त्म कैपेसिटर थोड़ा गुजारा वाला है। अच्छा, तो मैं वीडियो बनाने का मकसद ये था कि जो इसके जो लेदर होते हैं ना सफ़ेद कलर के, ये एक तो गर्म होने के साथ ये जल्दी हार्ड हो जाते हैं। इसी वजह से जब इसे खोलते हैं कूलर की मदद से, खोल तो आसानी से जाता है लेकिन फिटिंग के दौरान ये लेदर जो ख़त्म हो जाते हैं ठोकर लगने से। जब ये लेदर ख़त्म हो जाते हैं, पंखा शार्ट हो जाता है। इससे मुकम्मल जो मोटर होती है मुकम्मल रिवेंट करने का खर्च ज़्यादा बढ़ जाता है। किसी के तकरीबन जहन में ये नहीं होगा कि इसको किस तरीके से हम सेट करें। एक ये मेरी अपनी सोच थी। इसको हम एल्फ के साथ ये बहुत ही आसान और वेपी किस्म की ट्रैक वगैरह है, इस पर हम एल्फ लगाएंगे। एल्फ की वजह से ये जो लेदर है ना, ये मजबूत हो जाता है। जब इसे बैरिंग इसके हम जो ये प्लेट वगैरह हैं जो बैरिंग लगाएंगे तो इसके टूटने की तरह ख़त्म हो जाएंगे, नहीं होंगे। तो इसके जो वायर के कनेक्शन हमने निकालने थे, ये भी चारों हमने मुकम्मल तौर पे इसको साफ़ कर लिया है। इसको मुकम्मल फिट करेंगे। जो ये जो एल्फिन है, ये इनके लेदर वगैरह टूटने से बच जाते हैं। लगाने से ये मोटर के जो मुकम्मल वायरिंग करनी होती है उससे भी बच जाते हैं और ख़र्चा भी बच जाएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट में। अब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।